एक नया लड़का ट्रेन में चढ़ा। बिल्कुल घबराया हुआ था, इधर उधर देख रहा था। उसके सामने से बैठा था। वो घबरा कर उसने मुझसे कहा, मैं हैरान होकर ट्रेन क्यों कुछ रुकी सेकंड हुई है तक यहाँ देखते पर? रहा और फिर मैंने मुस्कुरा क्योंकि कर तुम बोला, चढ़े ही नहीं। वो घबरा कर बोला मुझसे, क्या मतलब? मैंने उससे खिड़की की तरफ इशारा करके कहा, जब तुम ट्रेन में चढ़ रहे थे उससे पहले तुम ट्रेन के नीचे आकर मर चुके हो।